ना पता हो तो मैं बता देता हूँ कि चैन निशु देशवाल की टीम वाला बंदा ने एक ले लिया स्विफ्ट नहीं। तो गाइस निशु देशवाल की टीम को बहुत बहुत बधाई हो कि उन्होंने ले लिया है स्विफ्ट न्यू। उसमें डलेंगे 15 इंची अलॉय व्हील कुछ ऐसे। तो बहुत बहुत बधाई हो। और आपकी इंफॉर्मेशन के लिए मैंने ये वीडियो बनाई है पूरी। और गाइस इस वीडियो में बताऊंगा कि इस गेम में आप अलॉय व्हील कैसे डलवा सकते हो। इनसे अलावा देखो ये इन्होंने इस गेम वालों ने दे रखे हैं यहाँ पर ये अलॉय व्हील ये इस गाड़ी के लिए होंगे, ठीक है। तो गाइस हम लगाएंगे इसमें। देखो सबसे पहले हम बड़े वाले अलॉय व्हील लगवा लेते हैं। हम ये लगवाने हैं गाड़ी में अपनी में। ये कैसे लगवा सकते हैं वो मैं बताऊंगा आपको इस पूरी वीडियो में। तो आज मैंने तो ये चूज़ किए हैं, ये बहुत अच्छे लग रहे हैं मेरे को। नहीं तो ये भी बहुत अच्छे लग रहे हैं, ये वाले भी बहुत अच्छे, ये वाले अच्छे लग रहे हैं। और देखते हैं कौन से लगाएं। तो गाइस ये लगाएंगे तो इसकी साइड में जाके इन टायरों को छोटा कर लेंगे। तो गाइस लग चुके हैं अपने कार में ये अलॉय व्हील। तो कैसे लग रहे हैं आप जरूर बताएं।